फिलहाल ये खराब दिख रहा है। फिलहाल अपने साथ प्रैंक हो चुका है बैंड बार तो भाई फिलहाल अभी ये आ चुका है हमारा मिस्त्री आईफोन देख लो भाई ये देख लो भाई इसी तरह पर हो भाई लिंक मशीन लानी पड़ेगी सेंसर भी लगा दिया भाई पावर हाउस। तो भाई स्वागत है सभी गायक और नए व्लॉग में भाई। फिलहाल ये भाई आ चुका है अपना ये भाई देख लो भाई की स्कूटी है ये इसका भाई एग्जॉस्ट बदलवाएंगे एक रबा का लगवाएंगे भाई ये 80 घाटो आगे और 2 टिप वाला तो जा रहे हैं फिलहाल लेने ये भाई है अपना इसमें लगेगा फिर एसी ये एसी वाला इसमें लगा देंगे ये देख लो भाई इसमें 4 लेंस साइड लाइट लगा रखी है नीचे पीछे वाली ये देख लो भाई इसमें सेंसर भी लगा दिया भाई ने ये देख लो गाड़ी आ रही ठोक रखो भाई 1 2 3 एक ही रहा 4 चल भाई साहब देखो इसकी स्कूटी खोल दी है तो देख लो भाई पावर हाउस दिखा इसका हॉर्न निकल के पड़ गया था जो लगाया भाई पावर हाउस देख लो आप ये भाई सारी कारीगरी इस भाई की है ये देख लो ये देखो भाई क्या लगना ये देखो भाई RGB खटके भाई इसके चार्जर में लाइट से है बंद कर दो गाड़ी भी RGB लग रही भाई इसमें बड्डू मिनट में खटके ब्रदर खटके भाई बटन है खटके दैट्स बटन वो खटके हैं अंग्रेजी ना आती ना भाई करीब है ना ये भाई सेंसर देख लो भाई बोल का करीब है भाई बोल देखा यो लग रहा है इसका देख लो भाई सेंसर के दोहरा बोलना ना दे करो ता बस टाइट करो सिस्टम भी लग रहा है बढ़िया देख लो भाई इसका हॉर्न देख लो बढ़िया होगा फिलहाल ये देख लो भाई इसी तरह पर हो भैया महंगे आ रहा हो खोलिए दोस्त इसने एक बार को लगा ये भाई सारे आईफोन वाले इकट्ठे हो दिखा तेरे नकली आईफोन दिखाइए वो रहा जो भाई नकली आईफोन देख लो भाई असली हो भाई देख लो भाई यो ले होंगे स्नैपचैट भी चल रहा है इसमें तो मेरे में ना चलता है कैमरा देखो कैमरा क्वालिटी देखो भाई यो मोहित भाई यो क्या नाम अमित भाई देखो बढ़िया है दोस्तों तो फिलहाल घर आ चुके हैं भाई ये देख लो अभी इसमें लगा नहीं भाई इसमें रखा है डिग्गी में बंद है नहीं ऐसे नहीं खोलते सबको नहीं दिखाते भैया सबको नहीं दिखाते बच्चे खेल रहे भाई गली में भाई ये देख लो ये अपनी है ये वाला इसमें लग जाएगा देख लो ये हट जाएगा काला वाला सिलेंसर ये आ गया इसको लेके भाई अभी चलते हैं कई जगह पूछ ली कोई नहीं लगा रहा है अब एक ही रास्ता होता है भाई पैसा फूकना पड़ेगा वेल्डिंग मशीन लानी पड़ेगी घर पे तो भाई फिलहाल अभी ये आ चुका है हमारा बल्ब ये लाइट आ चुकी है भाई पायलट लैंप रिमोट कंट्रोल्ड देख लो भाई इसमें लगाएंगे पायलट लैंप इसमें और इसमें देख लो भाई ये आए ये दो पायलट लैंप है और ये रिमोट कंट्रोल है चलो भाई मैकेनिक बन चुके हैं देखो भाई ये यहाँ से ऐसे निकालेंगे पहले दोनों बल्ब फिर दोनों बल्ब को लगाएंगे फिर वापस इसको बंद कर देंगे ये भाई हमारा मिस्त्री है देख लो भाई कैसा है भाई जुकाम हो रहा अभी तो इसके नाक में वो डालनी पड़ेगी दवाई देख लो फिलहाल ये खराब लिखड़ा है खराब तो भाई के चलो रिमोट साल तक होना है देख लो भाई करना काम कोशिश कर रहा 3 और 4 फ्यूज लगाएंगे इसका फिर बना लाऊं देख लो भाई एग्जॉस्ट लगवाना है पहले बल्ब जोड़े भाई ने फिर उड़ा लिया 4 बार पहली बार में उड़ाया फिर 4 बार उड़ाया 5 बार उड़ा जो भाई है एक और भाई मरवाली भाई 177 आड़ा है सबसे बेकार भाई ना कि में चस्ते ना एक में चलते चस्ते तो थे यार चस्से थे मेरे ना चस्ते दे चस्से भाई जैसे क्या पर रिमोट काम का करा वो इल्ला भाई काम ना करता हां ना बेरा फिलहाल देख लो एग्जॉस्ट वही सब कुछ बता दिया ये भाई देख लो भाई दिक्कत बन रही है भाई 10 लाख की कल ये भाई अपना फिक्स खड़ा है ये भाई अपना फुल मोड में है
देख लो भाई, ये देखो भाई। फिलहाल भाई पेट्रोल पर आए थे, वहाँ ले जाओ साइलेंसर बेल्ट करा लो इसका एग्जॉस्ट। तो भाई फिलहाल अभी अपना ये चल रहा भाई काम अकाउंट का, थोड़ा बहुत कर लेते भाई, पेपर आ रहे हैं। ये देख लो भाई, जो कुछ नहीं आ रहा थोड़ी बहुत हेल्पिंग ले रहे हैं यहाँ से। देख लो भाई, छोरे मैंने सब्जी आलू टमाटर सोच लिया। ओए खा ले, खा के दिखा। तो देख लो भाई, ये खा रहा है थोड़ा भाई। फिलहाल ये खड़ी कर दी ना भाई, इधर है, ये आसान भी मिल जाएगी भाई। फिलहाल चलते हैं ये देख लो भाई, फोन में लाग रहा है, निके में काम करा रहे हैं। भाई देख लो, काम करा तो 5 मिनट में क्या ला रहे हो बता रहा है। देख लो भाई, देख लो देख लो कि चौक क्या है, मुँह चौक था भाई इसका। सारे दिन की भटक कर रखी लाडले मियाऊ भाई मियाऊ मियाऊ बोला। तो भाई इसके नहरी भटक हो रही है। फिलहाल अपने साथ प्रैंक हो चुका है, बैंड पाइप नया ले लिया। वो कह रहे हैं बैंड पाइप ये नहीं लगेगा, पुराने मॉडल का। जो भाई भाई जो इसकी लाइट जलानी पड़ेगी। क्या बात हो। फिट इसका डीबी कलर अभी लगा रखा है, ये देख लो भाई। इसका बैंड पाइप बदल दिया, फिर 4 के 6 BS4 बना दिए। देख लो भाई, यो रे भाई तू पुराना बैंड यो रे पुराना बैंड रेजोनेटर डीबी कलर को लगा आवाज सुना भाई। यो सेंसर सही में कार्बन डिपोजिट तो ब्रेक मार दे जो भाई छोड़ दे। क्रेजी भाई, देख लो भाई ने क्या करा रखा है, वही ने क्या कराया रहे हो। अच्छी बात है, गड्ढा खुदवा दिया माटी में, ये ब्लॉक के बढ़ाई। देख लो भाई आगे यहाँ पर डन सामने काप पे है। देख लो भाई, आज आ चुके हैं तो भाई फिर हमारे साथ है। देख लो भाई, ये देखो भाई, ये ड्राइवर फिर बन चुका है भाई। अभी भाई ये डीबी किलर लगा रखा है एग्जॉस्ट में। देख लो भाई, जब इतनी आवाज आ रही है, अभी आगे रोड पर चल के खोलते हैं, फिर सुनाते हैं भाई। देख लो अभी इसका एग्जॉस्ट, ये डीबी कलर खोल देते हैं। पकड़ पेच लगा दे इसमें ताकि भाई ये देखो पानी मार रहा है भाई। देखो इसमें पानी भी इकट्ठा हो रहा है। ये भाई एक और खोल दिया ऊपर वाला, और इसमें भाई ये यहाँ पे अटका है, ये देखो पर भाई मैं खोल देता हूँ, फिर मिलता हूँ भाई। ये ऊपर वाला खोलने में दिक्कत आती थी, खुल गया ये निकाल देख लो भाई। अब इसके बाद देखना है एक बार, एक सेकंड रख दे भाई। इसमें देखो कितना सामान खराब है यार। रीले मंगा दी भाई फ्लैशर वाली, अभी देखिए स्टार्ट करें थे, कर दो भाई। चलो रिएक्शन देखो, रिएक्शन देखो। तो भाई फिलहाल वापिस इसमें लगा दिया डीबी किलर भाई। पुलिस हंड है, देख लो भाई। देखो एक आपको जादू दिखाता हूँ एक और, ये देखो भाई, ये क्या हो गया हमारे साथ। ये देखो भाई, टूट के गिर गया। दोबारा वेल्डिंग कराने जाएंगे। ये गंजा है, गंजे गंजे दे अंदर भाग रहा। ये देख लो भाई, ये नहीं मानता है इसको। डांसर है, डांसर भाई। इसको 20 रुपये दो, डांस करेगा 2 घंटे के लिए। ठीक है भाई, ये वेल्डिंग कराते हैं इसकी, फिर चलते हैं कहीं।
फिलहाल भाई पानी तो लिया है, लेकिन ये भाई है ना कुछ ये थोड़ी ज्यादा वो करते हैं बकवास। भाई फिलहाल आज के व्लॉग में बस इतना ही, मिलते हैं ऐसे नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए गुड बाय भाई। मरगल में सोना, घर में सोना, कपड़े पहना वाइट, मैडम शहर के नामी डीलर सा, सेक्टर में काटा साइट, मैडम किले को